Hey guys, it's Sunday and what I'm making for breakfast, it's like, yeah, today is South Indian breakfast. I'm a South Indian food lover and मैंने सब कुछ अपनी मम्मा से सीखा है. Like, yeah, she makes amazing South Indian food. Though we are not South Indian, we are Gujarati people, but we love South Indian food. So, yeah, what I am making today, I'm making uttapam today. So, yeah, I'm gonna show you quickly in 60 seconds that what I am making, like how I am making uttapam. So, there you go. Okay, so let's begin with the ingredients. So we have this uttapam ka batter. Jinko nahi pata hai, unke liye main niche description box mein likh dungi ki kaise batter banta hai. Aur this is like fine chopped onion, coriander and green chilies, like finely chopped, and tomatoes. And then we have dal wali chutney, jo South Indian logo ki speciality hoti hai. Okay, so uttapam banane ke liye what are we going to do is thoda sa isme oil put karenge pan mein, zyada nahi. Thoda oil is enough. So yeah, as you can see, now we'll put some batter in it. और थोड़ा डालेंगे. इसे कभी भी फैलाना नहीं है, क्योंकि उत्पम जो होता है वो आपने हमेशा देखा होगा थोड़ा सा थिक होता है, तो इसे एज इट इज ऐसा रहने देंगे. अब इसमें हम ऊपर से ये अनियन डाल देंगे. ऊपर से हमेशा अनियन इसलिए डाला जाता है क्योंकि अनियन जो होता है वो पानी थोड़ा सा छोड़ता है, तो उसमें क्या होता है कि बैटर आपका गीला हो जाएगा. सो दैट्स व्हाई. ये सब चीज़ें मैंने घर में सीखी है ऑब्वियसली, और जब अकेले रहते हो तो आपको ये सब चीज़ें बड़ी काम आती है, राइट. सो या दैट्स इट, इट्स वेरी ईजी. एंड देन थोड़ा सा ऑयल पोर करके इसमें इसे हमें ढक देना होता है फॉर 2 मिनट्स. या ओके, सो ये कुक हो गया है. अब इसको हम निकालेंगे, आई मीन पलटेंगे, बिकॉज इसकी दूसरी साइड भी हमें अच्छे से. ओ वाओ, ओके, सो एज यू कैन सी, सो उत्पम इज रेडी. बहुत टू ट्रैवल एंड दिस इज हिमानी. और आप सोच रहे होंगे इतना एक्साइटेड क्यों मैं आज, तो आई एम एक्साइटेड बिकॉज आई एम गोइंग टू चॉप माय हेयर टुडे एंड आई एम गिविंग न्यू लुक टू मी, टू माय सेल्फ. एंड या ऑब्वियसली दैट्स व्हाई आई एम सुपर एक्साइटेड. सो लेट्स कम विद मी एंड लेट्स सी कि ये ट्रांसफॉर्मेशन कैसा होता है. माय लिफ्ट इज हियर, लेट्स गो. Moments later. Now we are here in nursery to pick some plants for our home. Oh my god, जब भी मैं plants देखती हूँ ना तो मेरा तो ना एकदम ऐसा दिल garden garden हो जाता है. And look at this. Oh, so pretty. So nice. There are a lot of plants. Tarika is also giving me a company.
to picking some plants, and she's not interested at all, but like, she's frustrated right now because I'm not going to leave her to do her study and all that, but rather I took her along for my haircut than this nursery, this plant shopping. How are you feeling? It's good? Yeah. Sunday is going great. Okay, so today I'm going to plantation thing also. We got aloe vera plant. Yes. Jockey hum isme lagayenge is wale pot mein. Ye ceramic pot hai. And we have money plant. Yeah. So isse hum in dono mein lagayenge ek ek kyunki we have two different. One is this and ek isme lagayenge, and we got mitti. Yes, mere desh ki mitti. So yeah, all the things we have prepped here. And mujhe plants ka bahut shauk hai. So aaj Sunday bhi hai. So ye time main yahan par utilize karne wali hu with a beautiful sun. Oh, sunset. Hello. Bahut zyada hi harsh hai. Okay. Every day I watch this sunset, this beautiful sunset from my room, and oh my god, and this is a balcony, and yahan par ye mera chair table hai jahan par abhi main plantation wala thing kar rahi thi, and the sunset, oh my god, it's so pretty. Also we have planted this aloe vera jo ki bahut hi faydemand hota hai, jisliye yahan par sare papers and all pade hue hain. Along with that मैंने ये प्लांट किया है मनी प्लांट इन दिस पॉट, और अभी इसमें यहाँ पर और भी बहुत सारे पॉट्स मैं लगाने वाली हूँ एज यू कैन सी, एंड आई एम वॉचिंग द सनसेट विद माई कॉफ़ी. ओके गाइज, सो वी आर बैक होम, एंड आई एम क्लिकिंग फ्यू पिक्चर्स फॉर माई इंस्टाग्राम, बिकॉज ऑब्वियसली इंस्टाग्राम पे अपडेट करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. लाइक आई गॉट न्यू लुक, सो या, एंड और क्या. सो या, इस व्लॉग को यहीं पर ख़त्म करते हैं, बट बिफोर आई लैंड दिस व्लॉग, लेट मी टेल यू, इफ आप लोगों को इस तरीके के रैंडम व्लॉग या लाइफ रिलेटेड व्लॉग्स देखना पसंद है, सो डोंट फॉरगेट टू लाइक, एंड नीचे कमेंट करके मुझे बताना, सो आई गेट टू नो कि आप लोगों को अच्छा लगा कि नहीं ये व्लॉग, एंड हाउ इज़ माई न्यू लुक गाइज, इसके बारे में भी बताना बिल्कुल ना भूलना, क्योंकि इस तरीके का जो हेयर कट है ना, मैंने मेरी लाइफ में व्हेन आई वाज इन क्लास 12th और 11th क्लास में थी तब मैंने लिया था, या कॉलेज स्कूल में सब कुछ पार्टी वार्टी समथिंग था, फेयरवेल पार्टी आई गेस, या तो तब मैंने करवाया था, एंड उसके बाद इट्स बीन लॉन्ग, मुझे कभी ऐसा मन ही नहीं हुआ क्योंकि मेरे बाल इतने अच्छे लंबे हो गए थे, एंड एवरीवन यूज्ड टू कमेंट ऑन माय हेयर दैट योर हेयर लुक्स सो ब्यूटीफुल, एंड या सो कभी ऐसा मन ही नहीं हुआ, बट दिस टाइम आई वॉज लाइक कि यार चलो कुछ थोड़ा चेंज करते हैं. नाउ आई वॉन्ट टू कलर माई हेयर एज वेल, सो इस साल सारे एक्सपेरिमेंट कर देंगे, एंड लाइफ को थोड़ा सा, ऑब्वियसली यार इतनी सी लाइफ है, इसमें सब कुछ कर लेना चाहिए, मतलब किसी चीज़ का ऐसा दुख नहीं होना चाहिए, क्यों, राइट. सो ओके, विद दैट आई एम एंडिंग दिस व्लॉग, एंड ऑल्सो एक ज्ञान वाली बात जो मैं आप सबको देना चाहती हूँ, न्यू ईयर स्टार्ट हो गया है, हम सब रेजोल्यूशंस लेते हैं, एंड उसके बाद हमें ना ऐसा होता है कि पानी पा देते हैं हम उस पर, मतलब स्टार्टिंग के 10-12 दिन 15 दिन हम करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, अच्छा खाते हैं, हेल्दी खाते हैं, सब कुछ ऐसा करते हैं कि न्यू ईयर स्टार्ट हो गया है, चलो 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 हम सब कुछ अच्छा अच्छा करेंगे, बट आफ्टर 15 or 20 डेज हम गिव अप कर देते हैं, अगेन हमारी वो जो आलसी वाली प्रवृत्ति है इंसानों की वो शुरू हो जाती है, एंड हम फिर गिव अप कर जाते हैं अपनी अपने ही रेजोल्यूशन पर. तो उसके लिए एक चीज़ है कि आप जब भी सुबह उठते हो ना डेली, अपने आप को मिरर में देखो, एंड जस्ट से योर सेल्फ कि आई लव माई सेल्फ, और अपने आप से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ना दुनिया में कुछ नहीं होता है. आपकी हेल्थ अगर सही है तो आप कुछ भी कर सकते हो ज़िंदगी में, अपनी लाइफ में. इफ़ यू आर नॉट फिट, इफ़ यू आर नॉट मेंटली फिट,
फिजिकली मेंटली आप फिट नहीं हो, आपका ध्यान कहीं और लगा रहता है, आप मेंटली आप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो, आपका फिजिकल हेल्थ खराब है. आजकल छोटे छोटी एज में लोगों को कैसी कैसी बीमारियाँ हो रही है, टीबी हो रहा है, कैंसर हो रहा है, लाइक देर आर लॉट ऑफ डिजीज़ जो कि लोगों को हो रहे हैं. सो उस वजह से वो ऑब्वियसली अपनी लाइफ में फिर पूरा फोकस नहीं कर पाते. तो अगर आप फिट हो तो अपनी लाइफ में उसे फिटनेस को बरकरार रखने के लिए डेफिनेटली यू मस्ट डू समथिंग. वन शुड एक्सरसाइज, ईट हेल्दी, नॉट एवरी डे बट जब तक हो सकता है, जितना हो सकता है, जस्ट गिव योर सेल्फ सम अटेंशन, थोड़ा मेडिटेशन करो, रीड करो, अच्छी चीज़ें देखो, पॉजिटिव रहने की कोशिश करो. एंड दैट्स इट गाइज, विद दैट नोट आई एम एंडिंग दिस व्लॉग फाइनली, एंड विल सी यू इन नेक्स्ट वीडियो. टिल देन, टाटा, बाय बाय.